अगर आप भी उन 10 लाख लोगों में से हैं जो दिल्ली और नोएडा के बीच लगे ट्रैफिक जैम की वजह से घंटों रोड पर फंसे रहते थे, तो आपके लिए खुशखबरी है। दिल्ली और नोएडा को जोड़ने वाली 5.6 किलोमीटर की चिल्ला एलिवेटेड रोड का कंस्ट्रक्शन शुरू हो चुका है। इस प्रोजेक्ट के बनने से पीक आवर्स में ट्रैफिक जैम काफी हद तक कम हो जाएगा। नया रोड मयूर विहार और महामाया फ्लाईओवर को डायरेक्टली कनेक्ट करेगा, जिससे नोएडा, ग्रेटर नोएडा, कालिंदी कुंज और फरीदाबाद जाने वाले लोगों को काफी राहत मिलेगी। ये प्रोजेक्ट करीब 3 साल में बनकर तैयार हो जाएगा और इससे सेक्टर 14, 15 और महामाया फ्लाईओवर के बीच ट्रैफिक का दबाव कम होगा।